हेलो सर, कहाँ से आप? हम दिल्ली से आए हैं। खाने के बारे में चार्मिंग चिकन पे अनुभव कैसा रहा सर जी आपका? खाना बहुत टेस्टी था। हमने वेज भी ऑर्डर किया, नॉन वेज भी ऑर्डर किया, सो दोनों बहुत अच्छे थे। सर्विस के बारे में क्या कहते हैं सर जी यहाँ की? सर्विस तो बहुत ही अच्छी है, आप खुद आते हो पूछने के लिए बार बार, तो इससे बड़ी अच्छी और लाजवाब सर्विस नहीं निकल सकती। थैंक यू सर। मैम, आप क्या कहते हैं खाने के बारे में? was superb. I mean, I haven't tasted anything better than this in Amritsar. I mean, if you are coming to Amritsar, this is the best thing. I mean, you should not miss it. I agree. We have tasted almost in everywhere in last 3 days, but trust me, this is the best I had last month. थैंक यू मैम। सर, आप क्या कहते हैं खाने के बारे में? 2-3 जगह दाल मखनी हमने टेस्ट करी है और पालक पनीर लाजवाब, दाल मखनी वन ऑफ द बेस्ट, बटर चिकन कल भी खाया हमने, परसों भी खाया, ऐसा बटर चिकन मैंने कहीं नहीं देखा। गुड टेस्ट, नो ऑर्डर, नथिंग एब्सोल्युटली वन ऑफ द बेस्ट बटर चिकन है। थैंक यू सर। सर, आप क्या कहते हैं? अब इतने लोगों की रिव्यू जानने के बाद मैं क्या बोलूँ, बस यही मेरी भी राय है कि, और मैं कहूँ दुआ भी है कि भगवान आपको वाकई जो लोग कहते हैं कि अगले साल आ जाए तो आपका ये 7 स्टार हो जाए। आई एम श्योर अगर यही हिसाब रहा तो 7 स्टार हो ही जाएगा। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू। At the end, we would recommend this to everybody. Whosoever is coming to Chandigarh, coming to Amritsar, they should not miss it. Yes. थैंक यू सर, थैंक Thank यू। you very much. थैंक्स फॉर कमिंग चार्मिंग चिकन। Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Charan.